नमस्कार भाइयों बहनों, मैं कृष्णकांत चौहान, फरीदाबाद सेक्टर 91, सूर्य विहार। जी, जो हमारा जो टॉपिक है, जो आज जो देश में जो टॉपिक चल रहा है, जैसे कि आप सब नाम से परिचित हैं, जिनका मैं नाम लेने जा रहा हूँ। बहुत ही दुख से कहना पड़ रहा है कि हमारे जिस जिस शहर में, जिस सिटी में, जिस कॉलोनी में हम रहते हैं, वहाँ पर हम अपनी बहू बेटियों को, अपने छोटे बच्चों को या अपनी छोटी बच्चियों को परमिशन देने से डरते हैं। चिंता रहती है उनकी। पर जैसा कि आप देख सकते हैं, एक 26 साल की लड़की, जिसका नाम शायद आप सब जानते हैं, प्रियंका रेड्डी, हैदराबाद में जिसके साथ ये घटना घटित हुई है, दिल को दहला देने वाली है। जीभ भी लड़खड़ा जाती है। ऐसी घटना को याद करते हुए हिल जाता है दिल। आप सब सोच नहीं सकते कि क्या बीती होगी उस रात उस लड़की पर, क्या बीती होगी उस देश की नारी पर। और जैसा कि आप सबको मैं कहना चाहूँगा दिल से कि यहाँ पर नेता और हीरो को भारत में जिस तरीके से सपोर्ट किया जा रहा है, जिस तरीके से शेयर करने के लिए बोला जाता है, जैसे किसी बॉडी बिल्डर या किसी भी स्पोर्ट्स पर्सन को या किसी भी को, लोग बहुत शेयर करते हैं उस चीज़ को, कमेंट करते हैं उस चीज़ पे। पर लेकिन जब बात आती है अपने बच्चों के ऊपर, अपनी बहू बेटियों के ऊपर, तो उसको कोई शेयर नहीं करता। अभी कोई पोस्ट कर दे कि इस लेडीज़ को शेयर करो, इसके साथ ये घटना हुई है, तो उस चीज़ को बड़े लोग या जो मिनिमम लोग हैं, जो मतलब उस चीज़ से जुड़े हुए हैं, वो उसको दबाने की कोशिश करते हैं। तो मैं बताना चाहूँगा, ये जो घटना होती जा रही है दिन पे दिन, एक दिन हमारे साथ, हमारी बहू बेटियों के साथ हो सकती है। तो मैं कहना चाहूँगा, जिस तरीके से उन दरिंदों को सपोर्ट किया जा रहा था, जब पुलिस उन्हें ले जा रही थी, तो मैंने देखा यहाँ पर वीडियो में कि उन्हें बहुत सपोर्ट किया जा रहा था, उन्हें बहुत प्रोटेक्शन दी गई थी। जबकि ऐसे कमीनों को विदेशों में, इराक या इस्लामिक देशों में, उन्हें 20 सड़क पे गोलियों से छलनी किया जाता है, छलनी कर दिया जाता है। उन्हें वहीं सज़ा दी जाती है जनता के बीच में। पर इन दरिंदों को जेल में डाल करके उन्हें रोटियां दी जाती हैं, उनका शरीर बनाया जाता है, और फिर बाहर आकर के कहते हैं कि वहाँ तो इतनी आराम की नींद मिलती है, हमें खाने को ये मिलता है। पर लेकिन मैं कहना चाहूँगा कि अगर उनके वहीं पर खड़े करके उन्हें तड़पा कर मार दिया जाए, तो शायद अगला दूसरा आदमी ये घटना करने से डरेगा। और मैं बता रहा हूँ कि इससे कई लोगों को सबक मिलेगा। अगर सरकार उन्हें फांसी की सज़ा सुनाती है या उन्हें कठिन से कठिन सज़ा देती है, तो शायद ये हमारी प्रियंका रेड्डी के लिए न्याय होगा। और मैं कहना चाहूँगा कि जितने भी देश के युवा हैं, हमारे देश के युवाओं से मेरी हाथ जोड़कर विनती है, निवेदन है कि नशा गोली, ये फालतू के आंदोलन, ये सब छोड़ो। सिर्फ एक ही आंदोलन में जुटो, वो है नारी शक्ति आंदोलन। और हिस्सा ले इसमें बढ़ चढ़ कर आगे आएँ। और महिलाओं, जो हमारी महिलाएं, जो हमारे कंधों से कंधा मिलाकर चलने वाली हैं, जो हम जैसे युवाओं को जन्म देने वाली हैं, जन्मदाता है, उनका साथ दें। एक बार फिर नारी शक्ति को विश्व में ऊपर लाएं। और ऐसे हरामी राक्षसों को, सुअरों को वहीं, ये ना सोचे कानून क्या कहेगा, उन दरिंदों को वहीं मार दिया जाए, तो शायद ऐसी चीज़ें बहुत ही कम हो जाए। उन दरिंदों को वहीं पर सज़ा दी जाए। बस में कोई लड़की को छेड़ रहा हो तो वहीं पर ही 2-4 आदमी मिलकर अगर चांटा लगा दे ढंग से, तो शायद ऐसी घटनाएं कम हो। और एक पिता शाम से कहे कि जा बेटी, बाहर जा, सामान लेकर आ, कुछ भी कर, घूम, ये देश तेरा भी है। मैं इसी चीज़ के साथ विदा लेता हूँ। फिर एक बार फिर मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।